अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, हुसैन आलम पुलिस स्टेशन हुदूद कबूतर खाना के आउटपोस्ट में बी श्रीकांत जो हेड कांस्टेबल था और होमगार्ड का इंचार्ज भी थे, कल रात में उनकी ही गन से मिसफायर हो गई, जिसमें वो शदीद जख्मी हो गए थे। फ़ौरन उनको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ पर उनकी मौत वाक़ हो गई। बड़ी अफसोस की बात है, ऐसे पुलिस वाले जो अपनी ड्यूटी के दौरान इस तरह की ज़री सी गलती अपनी जान चले गई। बहरहाल एडिशनल डीसीपी ने मीडिया से बात करते हुए सारे तफसीलात बताई। जब इन्होंने बयान दिया था, जब ये हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे, लेकिन उसके बाद इनकी मौत वाक़ हो गई। अब हुसैन आलम पुलिस इस मामले में मज़ीद तहक़ीक़ात शुरू कर दी। तक़ी रहमान की ये रिपोर्ट। క్యారెట్ లేదు అది ఇన్కమ్ వచ్చింది జస్ట్ बाबू ये साइड में आ जाओ आप गाड़ी आके जरा गुड मॉर्निंग। एक श्रीकांत हेड कांस्टेबल उन्होंने गार्ड इंचार्ज है या कबूतर खाने पे हमारे पुलिस आउटपोस्ट में उन्होंने गार्ड इंचार्ज है। गार्ड चल रहा है, वहाँ पर गार्ड इंचार्ज है। 1 बजे गार्ड चढ़ाने के बाद 1:30 बजे तक बात करके उन्होंने रेस्ट रूम में सो गए। वो मिसफायर हुआ, हाथ कैसे लगा क्या है नहीं मालूम, लेकिन मिसफायर हुआ, उनको इंजरी हुआ, हेड इंजरी हुआ और उनको इमीडिएटली उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल को लेके आए। इसमें हम ट्रीटमेंट चल रहा, थोड़ा तो क्रिटिकल है। अगर थोड़ा चांसेस है तो हम डॉक्टर्स के अगर बोले तो बाहर दूसरा हॉस्पिटल को भी शिफ्ट कर दे। वो मिसफायर हुआ है, फिलहाल तो वही इन्फॉर्मेशन है। हम लोग केस दर्ज करके तहकीकात कर रहे हैं। साहब ये मिसफायर कहाँ पर हुआ सर? ये कबूतर खाने के पास पुलिस आउटपोस्ट में जो गार्ड है वहाँ पर। सर ये ड्यूटी पे थे सर, इन्हों श्रीकांत आपको बोला ना गार्ड इंचार्ज का मतलब ड्यूटी पे है ना। राइट, थैंक यू। ओके, शुक्रिया।